तो देखो भाई, ये वीडियो क्लिक पॉप्स इन सब साउंड के ऊपर है कि मतलब ये सारी दिक्कत क्यों आती है तुम्हारे, ये तुम्हारे इंटरफेस की मतलब हो सकता है अगर तुमने चेक कर लिया हो कि तुम्हारे इंटरफेस में कोई गड़बड़ नहीं है, या अब तुम्हारे कोई तार में कोई गड़बड़ी नहीं निकली और तुम्हारे इसमें भी कोई दिक्कत नहीं निकली, ना तुम्हारे माइक में कोई दिक्कत निकली, तो फिर भाई ये किक मतलब क्लिक और पॉप के साउंड क्यों आ रहे हैं? तो भाई इसका रीज़न हो सकता है तुम्हारा, मतलब इसका कारण तो भाई तुम्हारा खुद का लैपटॉप ही हो सकता है। क्योंकि भाई मैंने जब पता किया कि यार लेटेंसी मोन करके एक है, ये मैं तुम्हें दिखा देता हूँ, ये भाई ये है, ये फोकस हो, ये एक ऐप है जिससे भाई तुम्हारे लैपटॉप की हालत पता चलती है कि क्या क्या गड़बड़ी है और मतलब डिले कितना कर रहा है, कितना तुम्हारा लैपटॉप हैंडल कर पा रहा है रियल टाइम ऑडियो को। तो भाई ये कर लो, डाउनलोड ये कर लो। उसके बाद भाई अभी मुझे तो पता नहीं चला भाई ये क्यों हो रहा है, मतलब ये लेटेंसी मोन का सीन इसी की वजह से यार क्लिक और पॉप के साउंड आ रहे थे मेरे सिस्टम में। अभी तो देखो ये अभी इतना सही दिखा रहा है, मगर जैसे जैसे ये आगे बढ़ेगा ना भाई ये लाल हो जाएगा और उसके बाद ना मतलब ऑडियो में क्लिक और पॉप्स के साउंड आते हैं तो भाई वो तुम्हारे पूरा बेकार कर देता है वोकल वगैरह को। तो ये कारण होता है, मतलब एक तो कारण होता है ये, और अगर तुमने ये चेक कर लिया है कि यार इसमें तो मेरी कोई गड़बड़ी नहीं है, फिर ये क्यों हो रहा है, तो भाई दूसरा कारण हो सकता है तुम्हारा खुद का लैपटॉप, जिसकी वजह से ये हो रहा है। तो भाई अभी मैं कल परसों जाऊंगा, फिर देखता हूँ ये ठीक होता है कि नहीं। इसका देख सकते हो, यूट्यूब पे देख सकते हो कि आ रहा है, मतलब वीडियो वगैरह अच्छा है कि कैसे ठीक करें। मेरा तो भाई सर्विस सेंटर का है, अभी वारंटी वगैरह तो मैं जाऊंगा उस वहीं पे दिखाऊंगा, मगर देख सकते हो अब कैसे होगा सही। और हाँ, एक और चीज़ मैं बोलना चाहूँगा, ये FL स्टूडियो अगर है तुम पे, अगर मतलब अभी काम चलाने के लिए कर सकते हो तुम, तो भाई ये कर लो, ऑडियो पे जाओ, ये जो तुम्हारा बफर लेंथ है ना इसको पूरा इंक्रीज़ कर दो। उसके बाद ये जो तुम्हारा ट्रिपल बफर है ना इसको भी पूरा ये क्लिक कर दो, ठीक है। क्योंकि भाई इसको कर दोगे ना तो मतलब इतनी सही हो जाएगी ना, क्लिक पॉप साउंड आएगा ही नहीं। मैंने इतनी वीडियो खोजी कि यार कुछ मिल जाए जो बताए मेरे को कि ये कैसे क्यों हो रहा है क्लिक पॉप। सारे बकवास कर रहे कि ये है वो है, कोई ये बता ही नहीं रहा कि ये इसकी वजह से होता है। तो भाई ये मैं वीडियो दूसरे लोगों की हेल्प करने के लिए बना रहा हूँ कि यार मैंने तो इतना दिमाग अपना ख़राब किया, कहीं किसी और का ना हो। तो ये तुम्हारे लिए वीडियो बना रहा हूँ कि भाई बस किसी ना किसी की मदद हो जाए, और जैसा मेरा दिमाग ख़राब हुआ वैसे किसी और का ना हो। मुझे तो पहले रियल प्रॉब्लम पता ही नहीं चल रही थी, मुझे लगा सब ये इंटरफेस की गलती है, इसी की गलती है, इसी की वजह से हो रहा है। मगर अब जाके भाई मुझे 2 महीने के बाद जाके पता चल रहा है ये मेरे लैपटॉप में ही गड़बड़ है। ये डिले लेटेंसी कर रहा है, बहुत हाई DPS लेटेंसी जा रहा है। तो भाई ये कर लो, ये तो तुम्हें बफर लेंथ पूरा बढ़ाना ही है, इस पर भी क्लिक कर देना। और फिर अपना जो क्या बोलते हैं BIOS का एक बारी अपडेट देख लेना, और सारे जो ड्राइवर्स होते हैं ना उनका भी अपडेट देख लेना। तो बस भाई यही तरीका है, और तुम करके देख लो, बस अब होगा तो ठीक है, नहीं होगा तो भाई तुमको सर्विस मतलब अपना लैपटॉप ही दिखवाना पड़ेगा फिर, ठीक है भाई। तो बाय।